तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों आज हमारे पास है सैमसंग का फ़ोन। अगर दोस्तों आपके सैमसंग फ़ोन का साउंड जो है वो बिल्कुल भी नहीं आ रहा, किसी भी तरह का साउंड जो है वो नहीं आ रहा, चाहे वो कॉलिंग का हो चाहे वो सॉन्ग का हो, तो आप उसको कैसे सही कर सकते हो। तो पहले आपको दिखाते हैं, यहाँ से हम जब हम यहाँ पर कॉल लगाते हैं या फिर हम यहाँ पर कुछ भी गाने वगैरह चलाते हैं तो ये जो है वो साउंड जहाँ पर बिल्कुल भी नहीं आ रहा। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, आज आपको इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन हम बताएंगे। तो घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आपको कहीं भी जाना नहीं पड़ेगा। आपके फ़ोन में ही एक सेटिंग है जहाँ से आपने इसको गलती से बंद कर दिया होगा। तो वो सेटिंग आपको कहाँ मिलेगी? तो सबसे पहले दोस्तों आपने क्या करना है, अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ भी वगैरह जहाँ पर कुछ भी नहीं देखना है, आपको सिंपल सा प्रोसेस बताऊँगा। यहाँ पर सर्च बार बना होगा, यहाँ पर आपने सर्च करना है म्यूट। ठीक है, MUTE। म्यूट लिखने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है, जहाँ पर आपको दिख जाएगा म्यूट ऑल साउंड का ऑप्शन। ठीक है, यहाँ पर हमें क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखोगे ये जो म्यूट ऑल साउंड है हमारा यहाँ पर ये जो है वो ऑन है। तो हमें क्या कर देना है, इसको ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद हम क्या करते हैं, दोबारा से आपको एक बार कॉलिंग लगा के दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे तो हमारी जो जहाँ पर साउंड है वो वापस आ चुकी है। तो अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। तो ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।